हेलो दोस्तों, जैसे कि सुबह सुबह हम लोग को देख रहे हैं, सुबह हो गया, संडे भी है, फ्री है। तो आज हम लोग देने वाले से कुछ है मैं हेल्दी फूड। तो ये देखिए हम लोग का है सूटी का पेड़ ना, सूटी। तो आप लोग मार्केट में क्या नाम है प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। और ये देखने वाले थे हम लोग ना बर्ड लोग को देख सकते हैं, दे चुके हैं। और ये लोग बहुत मज़े से खाता है। तो ये देख सकते हैं आप लोग, ऊपर एक बर्ड आ गया है और नीचे इस तरह सब आके दे रहे आके सब लोग बैठने के। ये लोग पहले जैसा बर्ड आप सामने रहिएगा तो खाना नहीं खाता। तो ये देखिए हम दूर से वीडियो की लोग खाना भी स्टार्ट कर दिया था, बस देख के